प्रोफेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। देखिए आज हमारे पास कैसियो का जो म्यूज़िक कीपैड आया हुआ है। देखिए ये यहाँ पे हमने इसे देखिए लगाया है, मगर ये ऑन नहीं हो रहा है दोस्तों। देखिए ये जो 9 वोल्ट का इसका एडाप्टर है, अभी मैं आपके सामने इसे लगा के दिखाता हूँ। देखिए इसका वोल्टेज भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए 9.4 वोल्ट आ रहा है दोस्तों। देखिए तो इसका देखिए ये पॉजिटिव जो होता है ये बाहर के साइड से होता है, अंदर के साइड में निगेटिव होता है दोस्तों। इसका उल्टा होता है ये पिन में वोल्टेज। ठीक है, ये देख लीजिए। अभी मैं इसमें आपको लगा के दिखा रहा हूँ। देखिए अभी मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे लगा दिया है। अभी देखिए ये देखिए दोस्तों, ये ऑन नहीं हो रहा है दोस्तों। देखिए ये ऑन नहीं हो रहा है। देखिए कुछ भी इसमें फंक्शन नहीं चल रहा है दोस्तों। वोल्टेज तो आ रहा है, एडाप्टर तो ठीक है, मगर कुछ भी नहीं दिखा रहा है। तो आज हम इसे खोल के देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसे मैं खोल लेता हूँ पहले, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने इसके स्क्रूज खोल लिए हैं। देखिए यहाँ पे हमने स्पीकर में चिपका दिए हैं। देखिए, और ये डिस्प्ले के भी खोल दिए दोस्तों। और ये देखिए अभी ये हमें ये जो बैटरी के जो वायर्स आ रहे हैं इसे हमें निकालना पड़ेगा, नहीं तो ये यहाँ से निकलेगा नहीं। जो ये जो सर्किट है ऐसे पलटी नहीं होगा, तो उसे निकालना पड़ेगा। ये देखिए हम इसे निकाल रहे हैं। ये देखिए इसे, और इसे हमें देखिए ये जो तार बैटरी के आ रहे हैं दोस्तों, तो उसे हमने निकाल दिया है। अभी हम इसे देखते हैं पलटी करके। ये देखिए दोस्तों, हमने इसे ऐसे निकाला है। इसके जो बैटरी के वायर थे उसे हमने निकाल दिया है। पीछे का कवर हमने साइड में रख दिया है। अभी दोस्तों देखिए ये भी इतने पूरे स्क्रू हमें निकालने पड़ेंगे। देखिए इसके ये जो सर्किट ओपन होगा तभी ये सर्किट ऐसे पलटी होगा दोस्तों। तो इसे भी हम निकालेंगे दोस्तों। मैं निकाल के फिर मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। देखिए मैं पूरे स्क्रू हमें निकालने पड़ेंगे। ठीक है, ये देखिए दोस्तों हमने इसे निकाल लिया है। देखिए अभी ये स्पीकर के दोनों कनेक्शन भी निकालने पड़ेंगे, एक स्पीकर के। तो देखिए मैं अभी इसे भी निकाल रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे निकाल लिया है। अभी हम देखते हैं इसे पलटी करके। ये देखिए दोस्तों, ये जो स्विच है इसका, देखिए ऑन ऑफ का, इसे हम पहले चेक करेंगे कि क्या है इसका कंडीशन। देखिए मैं अभी इसे चेक करता हूं दोस्तों। देखिए आप, देखिए अभी इस साइड में नहीं आ रहा है। अभी इसे मैं ऑन करता हूं। देखिए स्विच को मैंने ऑन किया हुआ है। अभी देखिए ये भी यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे ऑफ हो गया, यहाँ पे ऑन हो गया दोस्तों। तो ये स्विच भी ओके है। ये देखिए दोस्तों, हमने इसे खोला है। अभी इसे हम देखिए इसे यहाँ पे मैं पिन में वोल्टेज दे रहा हूँ दोस्तों। देखिए कुछ नहीं आ रहा है दोस्तों। ये तो खाली प्रिंट है, चालू होने के बाद में यहाँ पे डिस्प्ले आ जाता है दोस्तों। ये तो खाली प्रिंट है। ठीक है, अभी देखते हैं यहाँ पे वोल्टेज कितना आ रहा है। ये देखिए आप,
देखिए दोस्तों 9.48 दिखा रहा है, मतलब 9 वोल्ट आ रहा है दोस्तों यहाँ पे। ठीक है, तो अब ये जो वोल्टेज है देखिए, ये यहाँ से यहाँ जाएगा ऐसे, और फिर ये स्विच पर जाएगा दोस्तों। देखिए स्विच पे जाएगा, देखिए यहाँ पे ये आएगा दोस्तों। देखिए ये देखिए यहाँ पे आ रहा है। देखिए अभी क्या है दोस्तों, देखिए ये जो यहाँ पर जो आपको दिख रहा है, देखिए ये जो वोल्टेज है, देखिए अभी ये छोड़ देता है दोस्तों। देखिए ये देखिए, अभी मैं इसको दबा दूंगा तो देखिए ये छोड़ देगा। ये देखिए यहाँ पे इसका ट्रैक जो है दोस्तों, ये यहाँ पे कटा हुआ है। देखिए ये डीसी पिन का जो है ये ट्रैक यहाँ पे कटा हुआ है दोस्तों, तो ये कभी कभी छोड़ देता है। तो देखिए अभी मैं इसे सोल्डर मार के फिर बाद में ये जो स्विच है दोस्तों, ये वाला स्विच, देखिए मैं अभी आपको बता रहा हूँ। ये देखिए ये जो स्विच है इसको भी हम ड्राई सोल्ड करेंगे। ठीक है, अभी देखिए ये ऑन कंडीशन में है दोस्तों। देखिए तो इसे भी हम ड्राई सोल्ड करेंगे और इसको भी हम ठीक से घस के इसे डीसी पिन को ठीक से लगाएंगे दोस्तों। ठीक है, ये देखिए दोस्तों, अब हम इसे सोल्डर करेंगे यहाँ पे ठीक से। देखिए यहाँ पे मैंने घस लिया है थोड़ा। देखिए अब ये देखिए इसे हम यहाँ पे ट्रैक टूटा हुआ था दोस्तों। देखिए अब हम इसे सोल्ड कर दिया है, और ये जो स्विच है दोस्तों इसे भी हम ड्राई सोल्डिंग कर देते हैं, क्योंकि ये भी अगर ड्राई होगा तो फिर ये सप्लाई नहीं जाएगा दोस्तों यहाँ पे। ये देखिए ये देखिए दोस्तों, हम अभी इसे ड्राई सोल्ड कर रहे हैं। ये देखिए ये जो तीनों पॉइंट है दोस्तों, इसके हमने ड्राई सोल्ड कर दिया दोस्तों। ठीक है, अभी देखते हैं हम इसे सप्लाई लगा के देखेंगे होता है या नहीं होता है। तो देखिए दोस्तों आपके सामने है, ये देखिए ये अभी इसको मैंने यहाँ पे लगा दिया दोस्तों। आप डिस्प्ले देखिए, ये देखिए ये तो हमने स्पीकर के वायर से देखिए यहाँ पे एक निकाले हैं। ये देखिए ये जो ये स्पीकर के निकाल के रखे हैं दोस्तों, ये सर्किट पलटी नहीं हो रहा था इसलिए निकाले हैं। तो आप देखिए अभी मैं ये जो बटन है इसको मैं ऑन कर रहा हूँ। देखिए आप डिस्प्ले में, ये देखिए दोस्तों डिस्प्ले आ गया। देखिए ये देखिए 00 नंबर भी आ गए। देखिए यहाँ पे ये देखिए अभी मैं इसका, ये देखिए इसको बजा रहा हूँ तो थोड़ा आवाज़ भी आ रहा है दोस्तों। देखिए देखिए मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये देखिए मैं बटन दबा रहा हूँ, आप देखिए माइक में आवाज़ आ रहा है। ये देखिए देखिए दोस्तों अभी इसे हम फिट करके आपको ये देखिए दोस्तों हमने ये फिट कर लिया है। अभी ये स्पीकर के जो 2 वायर है इसे भी हम अभी यहाँ पे लगा लेंगे दोस्तों। देखिए मैं इसे सोल्डर कर रहा हूँ। ये देखिए एक सोल्डर कर दिया है, अभी दूसरा लगा रहा हूँ। ये देखिए दोस्तों ऐसे आप रिपेयर कर सकते हो, इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम तो आता नहीं है, मगर कभी कभी कोई कार्ड अगर ख़राब हो जाएगा, ये इसका कार्ड होता है ये भी ख़राब हो जाता है तो ऑडियो नहीं आता है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे ये आईसी लगा होता है, यहाँ पे देखिए ऑडियो आईसी होता है इसमें, ये जो कार्ड लगा हुआ होता है इसमें डिस्प्ले का भी देखिए यहाँ पे डिस्प्ले लगा हुआ है।
ये सब इसमें ज़्यादातर तो प्रॉब्लम नहीं आता है दोस्तों, सप्लाई में इसी में ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। ये देखिए दोस्तों, ये जो बैटरी का जो कनेक्शन था ये भी हम यहाँ पे लगा ले रहे हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे ये जो बैटरी के कनेक्शन भी कर दिए, ये स्पीकर के भी कनेक्शन कर दिए दोस्तों। देखिए इस प्रकार से अब हम इसे ऐसे रख के मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ इसको कि ये कैसे चालू होगा, आप देख लीजिए। देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, मैं अभी यहाँ पे इसका प्लग जो है अडेप्टर का ये लगा रहा हूँ। देखिए आप, अब मैं इसे ऑन कर रहा हूँ दोस्तों। देखिए अभी ये देखिए मैं इसे भी ऑन कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे ये ऑन हो गया दोस्तों। देखिए अब मैं इसे देखिए ऑन करके आपको दिखाता हूँ। देखिए इसका, देखिए इस प्रकार से ये ऑन हो गया दोस्तों। देखिए पूरे बटन्स इसके फंक्शन काम कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, इसमें जो है ना आपको ये एडाप्टर का जो पिन होता है, ये जो बाहरी हिस्सा होता है इसका, ये जो कैसियो में जो लगता है इसका जो पॉजिटिव होता है और बीच वाला निगेटिव होता है। और जो नॉर्मली हम जो एडाप्टर यूज़ करते हैं उसके पिन में ये जो बाहरी हिस्सा निगेटिव होता है और जो अंदर वाला होता है ये पॉजिटिव होता है। तो इसमें ऐसा नहीं होता है, ये बाहर वाला पॉजिटिव होता है और अंदर वाला निगेटिव होता है दोस्तों। कभी कभी क्या होता है, कभी ये अगर एडाप्टर ख़राब हो जाए और आप दूसरा लेंगे, कभी उसमें ये सप्लाई उल्टा होगा तो ये जो आपका ये जो कैसियो है ये चलेगा नहीं दोस्तों ये, ठीक है। इसको कभी भी वहाँ पे लिखा हुआ होता है निगेटिव कहाँ पॉजिटिव कहाँ है, बीच में है या बाहर है, ये सब लिखा हुआ होता है। तो उस हिसाब से आपको इसमें लगा के देखना है दोस्तों। देखिए मैं अभी फिर से इसमें लगा रहा हूँ। देखिए ये ऑन हो गया, देखिए यहाँ पे, ये देखिए। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार आप इसे रिपेयर कर सकते हो दोस्तों। ठीक है, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके दोस्तों के साथ में भी शेयर कीजिए दोस्तों। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।